हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कीवर्ड में साउंड को कैसे चालू कर सकते हैं। अर्थात कीवर्ड में जो टाइपिंग साउंड होता है आप उसको कैसे ऑन कर सकते हैं। उसके लिए मैं प्रॉपर तरीका बताया हूं। सिंपल सा स्टेप है, आप उसको पूरा कर लेते हैं तो आपके कीवर्ड का साउंड जो है ऑन हो जाएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। देखिए क्या होता है, हम मोबाइल कीनते हैं किसी भी कंपनी का तो उसमें बहुत सारा फीचर देता है, लेकिन हमको मालूम ही नहीं रहता है कि कौन सा फीचर क्या काम करता है। तो ऐसा ही आपके मोबाइल के कीवर्ड में एक फीचर है जिसको आप ऑन कर सकते हैं और दोस्तों के साथ स्वैप कर सकते हैं। वो क्या है? वो है मोबाइल का कीवर्ड साउंड। आप कैसे उसको इनेबल कर सकते हैं? उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको कहीं भी गूगल पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर कहीं भी कीवर्ड को ओपन कर लेना है। ठीक है, तो सिंपल सा मैं गूगल पर क्लिक करके और क्या है कि यहाँ पे कीवर्ड को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद में और यहाँ पे टाइप करने वाला आ गया। तो सिंपल सा आपको यहीं पे सेटिंग करना है। क्या सेटिंग करना है? तो यहाँ पे आपको माइक के सामने 3 डॉट दिखाई दे रहा है। सिंपल सा आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में अब आपके सामने 3 ऑप्शन आ गया है, वन हैंडेड, सेटिंग्स और फ्लोटिंग। तो आपको क्या करना होगा, सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक करना होगा। जैसे स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, आपको सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद में अब आपके सामने बहुत सारा इंटरफेस खुल के आ गया। प्रेफरेंसेस, थीम, टेक्स्ट करेक्शन, गिल टाइपिंग, वॉइस टाइपिंग, डिक्शनरी, सर्च, एडवांस, रेट। ठीक है, तो आपको सिंपली क्या करना है, प्रेफरेंसेस टाइप पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे 1 नंबर में दिखाई दे रहा होगा प्रेफरेंसेस, तो आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में अब आपके सामने बहुत सारा फीचर खुल के आएगा। तो आपको सिंपली किसी पर क्लिक नहीं करना है, अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद में अब यहाँ पे दिखाई दे रहा है की प्रेस। ठीक है, की प्रेस का ऑप्शन एक आ रहा है, उसमें नीचे दिया है साउंड ऑन की प्रेस। अर्थात आप जब कीवर्ड को प्रेस करेंगे तो उसमें का साउंड निकलेगा। तो आप उसको क्या कीजिएगा, यहाँ पे ऑफ होगा तो आप उसको ऑन कर दीजिएगा। अब ऑन करने के लिए उस पर क्लिक करेंगे, ऑन हो जाएगा और उसके नीचे जो है वॉल्यूम दिया रहेगा। तो सिंपली उस पर क्लिक करेंगे और अपने हिसाब से 85, 70, 100 कर लेंगे। तो आपको फिर से ओके पर क्लिक करना होगा। आप ऐसा कर देते हैं तो आपके मोबाइल का जो कीवर्ड है आप कुछ भी टाइप करेंगे तो उसमें क्या होगा, साउंड निकलेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।